कभी कभी दोस्तों हम सबके साथ ऐसा होता है, हमारे घर पे गेस्ट आ जाते हैं, वो भी बिन बताए। उस टाइम पे हम सोचते हैं यार ऐसा क्या बनाया जाए जो झटपट बन जाए और गेस्ट को बहुत पसंद भी आए। रेस्टोरेंट से पैसे खर्च करके मंगाने का मन नहीं करता, घर पे बनाने में मेहनत लगती है। तो आज मैं आपकी इसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेके आई हूँ। आज बताऊंगी आपको रेस्टोरेंट के जैसा शाही पनीर, लेकिन ये बनेगा सिर्फ और सिर्फ 10 मिनट में। तो रेसिपी को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखना। यहाँ पे मैंने लिया कुकर, इसमें डाल दिया एक कड़छी भर के ऑयल। ऑयल बढ़िया से गर्म हो गया, इसमें डाले दो बड़े प्याज। प्याज को मैंने ऐसे मोटे मोटे लंबे स्लाइसेस में काटा है। प्याज को 2-3 मिनट हाई फ्लेम पे पकाने के बाद प्याज कुछ इस तरीके से ट्रांसलूसेंट हो गया है। अब इसमें डाल रही हूँ 4 बड़े साइज के रफली कटे हुए टमाटर, 8 से 10 कलियां लहसुन की, 1 इंच का टुकड़ा अदरक का और 4 से 5 हरी मिर्च। इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसमें डाल रही हूँ सूखे मसाले। तो यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया है स्वाद के अनुसार नमक और 1 छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसे भी अच्छे से मिला लिया। अब इसमें डाल दिए 8 से 10 काजू। इसे भी अच्छे से एक बार इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डालूंगी 1 कप के जितना पानी। कुकर का ढक्कन बंद करूंगी, हाई फ्लेम पे 2 विसिल्स लगवा दूंगी। कुकर का प्रेशर हमने निकाल दिया। उसके बाद कुछ इस तरीके से मसाला हमारे सामने आया है। इसे ट्रांसफर कर दूंगी एक बोल में। 2-3 मिनट ठंडा होने दूंगी। उसके बाद ग्राइंड करके इसकी स्मूथ प्योरे बना लूंगी। अगर टाइम ना हो, गरम गरम भी ग्राइंड कर सकते हो, बट हाँ, मिक्सर जार को बार बार ओपन करना ताकि उसमें से हवा निकलती रहे। फिर से मैंने सेम कुकर लिया, इसमें फिर से एक कड़छी ऑयल डाली। ऑयल गर्म हो गया, आधा चम्मच जीरा डाला। जीरा बढ़िया से तिरक गया। अब इसमें डाल दिया है एक छोटा बिल्कुल बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को कंटिन्यूअसली चलाते हुए पकाऊंगी जब तक कि प्याज में हल्का गोल्डन कलर नहीं आ जाता। मतलब प्याज को डार्क ब्राउन नहीं करना है, सिर्फ हल्का गुलाबी करना है। अब इसमें डाला 1 चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटा बिल्कुल बारीक कटा हुआ टमाटर। अब जो टमाटर यूज करें ना, वो थोड़ा रसीला लें ताकि वो जल्दी गल जाए। फिर से स्वाद के अनुसार नमक डाला। आधा छोटा चम्मच तीखी लाल मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स करा। गैस की फ्लेम इस टाइम पे लो रखी है ताकि मसाला जले नहीं। आधा चम्मच किचन किंग मसाला और आधा चम्मच शाही पनीर मसाला। दोनों मसाले ना हो ना तो कोई एक मसाला भी यूज कर सकते हो। अब इसमें मैंने डाल दी जो हमने प्याज टमाटर की प्योरे रेडी करी थी ना, वो। साथ ही इसमें डाला 1 चम्मच भुनी हुई कस्तूरी मेथी। इसे अपने हाथों से क्रश करके ऐड करना है। इन सबको अच्छे से मिला लिया। थोड़ा सा पानी डाल दिया, तकरीबन 2 कड़छी, क्योंकि ग्रेवी बहुत ज्यादा थिक लग रही थी। अब इसमें जाएगी सबसे मेन चीज जो कि है पनीर। तो यहाँ पे मैंने 200 ग्राम पनीर डाला है और पनीर को इस तरीके से बड़े बड़े पीसेस में कट करा है। फिर से कुकर का ढक्कन बंद करूंगी और इसमें एक विसल लगवा दूंगी। जैसे विसल आएगी सारा प्रेशर हमने निकाल देना है। देखो कुकर में विसल आ गई, इसका प्रेशर हमने निकाल दिया है। हमारा टेस्टी डिलीशियस बिल्कुल रेस्टोरेंट के जैसा शाही पनीर बनके रेडी है। अगर आपको खट्टा मीठा टेस्ट पसंद आता हो तो जब हमने कस्तूरी मेथी डाली थी ना, उस टाइम पे 1 छोटा चम्मच टोमेटो केचप भी ऐड कर देना। उससे इसमें थोड़ा सा खट्टा मीठा फ्लेवर आ जाएगा। अब देखो तैयार शाही पनीर को मैं निकाल रही हूँ यहाँ पे सर्विंग बोल में और इसके ऊपर डालूंगी खूब सारी फ्रेश क्रीम। आप चाहो तो कुकर में भी ऐड कर सकते हो, बट मैंने सर्विंग के समय इस तरीके से डाली है जिससे ये देखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में भी टेस्टी लगेगा। वैसे भी क्रीम डालने के बाद सब्जी को ज्यादा देर नहीं पकाया जाता। अब सब्जी को गार्निश कर दूंगी यहाँ पे ग्रेटेड पनीर और रोस्टेड कस्तूरी मेथी के साथ। तो दोस्तों बन गया ना झटपट 10 मिनट में रेस्टोरेंट वाला शाही पनीर घर पे।